Hey guys, it's me Huran and guys welcome to my channel Gaming Zone by Huran। So guys आज ना मैं हम सबकी पसंदीदा गेम खेलने वाली हूँ जो कि हर किसी ने बचपन में खेली होगी, बल्कि मैं तो अभी भी खेलती हूँ, और वो है सबवे सर्फर्स, जो कि हर किसी को इतनी पसंद होती है और मुझे भी बहुत है ऑफ कोर्स। तो मैंने सोचा क्यों ना आज ये आपके साथ खेली जाए, तो बस हम खेलते हैं जल्दी से। स्टार्ट होते ही ये हमारे पीछे पड़ जाता है और हमें इसे बच के भागना है। वैसे गाइस आई डोंट नो कि मैं क्यों बता रही हूँ, हर किसी को ही पता है, मगर खैर हम ही खेलते रहते हैं। एंड गाइस मुझे कॉइन्स कलेक्ट करना इतना पसंद है कि आई कांट एक्सप्लेन यू। हमें शू मिल गया है जिसे हम बहुत ऊंची ऊंची छलांगे मार सकते हैं। खैर मारते हैं, और ये चीज़ भी बहुत पसंद है ऑफ कोर्स, इतना मज़ा आता है इसे। यहाँ से जंप करेंगे एंड जिस सामने मुझे स्टार नज़र आ रहा है इसे ले लेते हैं, और इधर से मैं जाऊँगी ऊपर, और फिर ट्रेन में जंप, फिर से जंप, उसके बाद एक और जंप एंड फिर एक और जंप। मुझे जंप करना बहुत पसंद है इसमें। गाइस ये जो रोबोट है जिसे हम खेल रहे हैं, ये मैंने इतनी मुश्किल से खोला था। मेरी बचपन से ना ख्वाहिश थी कि ये मैं खोलूँ। मैंने इसके लिए इतने पैसे जमा किए और फिर खोला इसे, और तब से अब तक बस यही है मेरे पास। वैसे गाइस पैसे नहीं जमा किए थे, कॉइन्स किए थे जमा। वाओ बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। गाइस इसमें आउट होना बहुत मुश्किल है और बहुत इजी भी, मगर मेरे लिए वैसे कभी कभार मैं बहुत जल्दी आउट हो जाती हूँ और कभी कभार नहीं भी होती। अब पता नहीं आज क्या होगा। वाओ गाइस इन ट्रेन्स के ऊपर जंप करने में जो मज़ा आता है ना, उतना तो मुझे लगता है किसी गेम में भी नहीं आता होगा। ओह नो, जल्दी हमें भागना होगा। ये जो हमारे पीछे पड़ गया है ना, ये बिल्कुल स्कैरी टीचर की तरह है। ये हमें मिले और कॉइन्स और फिर और कॉइन्स। फिर से और कॉइन्स एंड फिर और कॉइन्स एंड फिर और कॉइन्स। और देखते हम ये क्या है। ओह मिस हो गया। फिर और कॉइन्स, सिर्फ कॉइन्स ही कॉइन्स हैं। गाइस मुझे लगता है कुछ दिनों तक मैं इस गेम के अंदर सबसे ज़्यादा अमीर हो जाऊंगी। और कॉइन्स एंड फिर और कॉइन्स, और फाइनली हमें एक स्टार भी मिला, कुछ और भी मिला है। अब मुझे की चाहिए हर हाल में। ओह नो, अभी मैं आउट हो जाती। वाह गाइस आज तो हम बहुत ज़्यादा अच्छा खेल रहे हैं, आउट ही नहीं हो रहे। ओह वाह हम आउट हो भी गए, लेकिन मेरे पास एक की है तो मैं वो यूज़ कर लूँगी। वैसे मेरे पास एक की तो नहीं है, बहुत सारी हैं, मगर यूज़ तो एक ही करेंगे ना। अब फिर से इस पे चढ़ जाते हैं एंड कॉइन्स ही कॉइन्स, एंड हमें मिला एक मिस्ट्री बॉक्स।
ये और कॉइन्स एंड फिर और कॉइन्स, और अब हम नीचे जाते हैं। ये गेम बहुत ज़्यादा फास्ट हो रही है, भागना भी अब मुश्किल हो रहा है। गाइस, आज तक मुझे एक बात नहीं समझ आई, बल्कि मुझे लग रहा है किसी को भी नहीं समझ आई होगी ये बात कि इस गेम का क्यों कोई एंड नहीं है। ये कभी ख़त्म ही नहीं होती, आप पूरी ज़िंदगी बस ये खेलते जाओ और चलती रहेगी। हमारे 1000 कॉइन्स हो भी गए हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा हैं। और कॉइन्स, और फिर हमें मिला एक शू, जिसे ले लेते हैं। और वाह, अब तो बहुत मज़ा आ रहा है। वाओ गाइस, जल्दी, एक सेकेंड, क्या मुझे की मिली? फाइनली वी गॉट इट, मुझे मिल गई। अब हम जल्दी से भागते हैं एंड गाइस, आउट तो मैं हो ही नहीं रही। एंड अब हम करेंगे यहाँ से जंप। ओह नो मैं फिर से आउट हो गई। एक ही यूज़ कर ही लेते हैं। लगता है आज तो कसम से गाइस मैं आउट नहीं होती। स्केटबोर्ड ख़त्म हो गई थी और ले लेती हूँ। दो 2000 कॉइन्स होने वाले हैं मेरे। ओह नो, ये यहाँ मुझे मैग्नेट मिल गया और अब सारे के सारे कॉइन्स आ जाएंगे मेरे पास। गाइस, इस बार तो मैं किसी सूरत की नहीं यूज़ करने वाली, बिकॉज पिछली दोनों बार मैं आउट हुई हूँ एंड की यूज़ करके फिर से ज़िंदा हो जाती हूँ। ज़िंदा तो नहीं, यानी कि फिर से खेलने लग जाती हूँ।
वाओ, बहुत मज़ा आ रहा है। फिर से सारे के सारे कॉइन्स आ गए मेरे पास। एक और मिस्ट्री बॉक्स। गाइस, आज तो मैं कुछ ज़्यादा ही अच्छा खेल रही हूँ, आउट ही नहीं होती। ये हम आउट हो गए। लोग आउट होने पे उदास होते हैं, मैं खुश हो रही हूँ। देखते हैं हमारे मिस्ट्री बॉक्स के अंदर क्या है। एक की, वाओ, और दूसरे के अंदर रेडियो। गाइस, हमने आज बहुत ज़्यादा देर खेला है एंड मज़ा भी बहुत आया है। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।